हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग। वेलकम यू टू ट्रिपल एस। दिस इज शोएब। गाइस, आज का ये सेशन लाना मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा था, क्योंकि आपको मैं स्किल टेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ ताकि आपको टाइपिंग टेस्ट में वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम ना आए। ओके, क्योंकि आपका स्किल कोर्स मैंने कंप्लीट करवाया इसी चैनल पे, इसलिए मुझे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लग रही थी कि मैं आपको टाइपिंग टेस्ट से पहले इन सब चीज़ों से फैमिलियर करवा दूँ। मैं आपको यहाँ पे आज के सेशन में बताऊंगा कि आपको फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग कैसे रहना है, ठीक है, और आप अपने टाइपिंग टेस्ट को कंक्लूड किस तरह से करोगे और इन बिटवीन आपने टाइपिंग टेस्ट किस तरह से देना है। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं हर एस्पेक्ट पे बात करूँ जो भी इंपॉर्टेंट बनता होगा। ओके, तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, अगर आपने अभी तक नहीं किया, ताकि हमारे एंड से जो भी फर्दर वीडियो आएगी वो आपको टाइम टू टाइम नोटिफाई होती रहे। ओके गाइज, हम सपोज कर लेते हैं कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो है ना 11 अक्टूबर को, ठीक है। अक्सर आप देखते हो कि जिस दिन आपका टाइपिंग टेस्ट होता है, कैंडिडेट्स क्या करते हैं, उसी दिन सुबह उठेंगे, ठीक है, जल्दी उठ जाएंगे और अपने टाइम तक, जब तक उनका टाइपिंग टेस्ट होता है उससे 1 घंटा पहले तक वो बहुत ज़्यादा हार्ड प्रैक्टिस कर रहे होंगे। ओके, जैसे वो आप अपने लास्ट के 10 दिनों में उन्होंने प्रैक्टिस की होती है, वही कंटिन्यूटी से वो उस दिन सुबह जल्दी उठ के और अपने टाइपिंग टेस्ट के टाइम तक प्रैक्टिस करते रहते हैं। उससे क्या होता है, जब हम टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे, हमारी फिंगर्स ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वर्क कर चुकी हैं, हमारी फिंगर्स थक चुकी हैं, हमें वो आउटपुट हमारी फिंगर्स नहीं देंगी जो वो सुबह घर पे दे रही थी। अब टाइपिंग टेस्ट में वही आउटपुट हमें नहीं मिलेगा। इसलिए हमेशा रिकमेंड किया जाता है कि जिस दिन आपका टेस्ट है उस दिन आप मान के चलें कि आप अगर प्रैक्टिस करना ही चाहते हो, ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 पैराग्राफ को प्रैक्टिस करो, ठीक है। और इन पैराग्राफ्स को भी ऐसे रैंडमली प्रैक्टिस नहीं करना है, इनको भी टेक्निक के साथ प्रैक्टिस करना है। कैसे? आप क्या करोगे, सबसे वेरी फर्स्ट पैराग्राफ को आप प्रैक्टिस करोगे जब आप उठोगे, जैसे 5 बजे उठोगे तो पहला पैराग्राफ आप प्रैक्टिस कर लो और उसके बाद आप एक लंबा गैप दे दो, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ आप प्रैक्टिस करो 7 बजे, ठीक है। यहाँ पे हमने 2 घंटे का गैप दिया, ठीक है। 7 बजे जब आप प्रैक्टिस करोगे उसके बाद आप 9 बजे करो अपना लास्ट पैराग्राफ प्रैक्टिस। और जो लास्ट पैराग्राफ प्रैक्टिस करोगे, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक काम करना, उस पैराग्राफ में उसका जो ड्यूरेशन रखोगे उसको 10 मिनट का नहीं रखना, ठीक है, उसको 5 से 7 मिनट का ही ड्यूरेशन रखना, ठीक है, ताकि आपकी फिंगर्स बहुत ज़्यादा फ्रेश रहें। बस वो जो कंटिन्यूटी मेंटेन रखनी थी आपने, वो इन 3 पैराग्राफ्स के साथ मेंटेन हो गई है, ठीक है। इस टेक्निक के साथ, इस अप्रोच के साथ अगर आप चलते हो, आपको टाइपिंग टेस्ट में प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। आपने यहाँ से क्या सीखा कि जिस दिन आपका टेस्ट होगा उस दिन सुबह आपने हार्ड प्रैक्टिस नहीं करनी है, ज़्यादा ही प्रैक्टिस आप करोगे तो वो 2 से 3 पैराग्राफ करोगे। क्लियर गाइज? अब आप जब अपना टेस्ट देने जाओगे, वहाँ पे सबसे पहले आपको इंस्ट्रक्टर क्या करेगा, इंस्ट्रक्शंस दे देगा कि आप अपने सॉफ्टवेयर को किस तरह से यूज़ करोगे अपने टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है। उस इंस्ट्रक्शंस में आपको वो बता देगा कि सॉफ्टवेयर का इंटरफेस क्या होगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर कौन सा होगा, वो मैंने आपको बताया कि आपका सॉफ्टवेयर होगा टाइपिंग मास्टर प्रो, ठीक है, जिस पे आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा। जब आपको इंस्ट्रक्टर वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस देगा कि आपने अपने सॉफ्टवेयर को कैसे यूज़ करना है, उसमें आपको वो ये भी बताएगा कि अगर आप क्या करते हो, कोई वर्ड लिखते हो, उसके बाद आप स्पेस यूज़ कर लेते हो, आप स्पेस यूज़ करने के बाद ऑलरेडी रिटन वर्ड में किसी भी तरह की आप करेक्शन नहीं कर सकते, ठीक है। इस तरह की कुछ फीचर्स होंगे, वो आपको इंस्ट्रक्टर बता देगा, पहले ही फैमिलियर करवा देगा टेस्ट से पहले सॉफ्टवेयर के साथ, ओके, ताकि आपको टाइपिंग टेस्ट में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। क्लियर गाइज? तो वो वहाँ पे भी आपको क्लियर हो जाएगा, कुछ तो मैंने आपको यहाँ पे बता दी, ओके। अब नेक्स्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है गाइज जानना, कि जैसे ही सारे प्रोसीजर कंप्लीट करने के बाद आप टाइपिंग टेस्ट के लिए जाएंगे, ठीक है। आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप अपनी चेयर को चेक करेंगे, ठीक है, कि आप उस चेयर पे कंफर्टेबल हो, उस पोजीशन के साथ आप अच्छे से टाइप कर सकते हो, ऐसा आप वहाँ पे चेयर को चेक करोगे, ठीक है। अगर आपको चेयर में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम लग रही होगी, ठीक है, आप वहाँ पे उनको बोलेंगे, वो आपको वहीं पे चेयर चेंज करके देंगे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्लियर गाइज? बट आप किसी भी तरह का सेक्रीफाइस नहीं करोगे, क्योंकि आपका टेस्ट है, इसलिए आप किसी भी तरह का सेक्रीफाइस करने का मत सोचें। आप उनको वॉलंटरी बोले, वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो किसी भी कंडीशन में आपको चेयर चेंज करके दे देंगे। कहीं पे आपको, अगर मैं आप नेक्स्ट भी बताऊंगा, कुछ भी प्रॉब्लम आती है आप उनको बोलेंगे, ठीक है। अब मुझसे क्या गलती हुई थी मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा मैं आपको अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूँ, आपको थोड़ा सा और पिक्चर क्लियर हो जाएगी, ओके गाइज। जब मेरा टेस्ट था, मेरा वो फर्स्ट टेस्ट था,
वह मेरा क्वालिफाई तो हो गया था, बट प्रॉब्लम मुझे कहाँ पे आई थी। जैसे मैं चेयर पे बैठा था, ठीक है, जब मैंने टेस्ट अपना स्टार्ट किया, उसके बाद जो मेरी चेयर थी उसके नीचे लगे हुए थे टाइल्स। ठीक है, मैं जैसे टाइप कर रहा था और मैं थोड़ा सा पीछे जा रहा था, फिर मुझे वापस चेयर आगे को लेके टाइप करना पड़ रहा था। ठीक है, वहाँ पे नीचे टाइल लगी थी, उसकी वजह से क्या हो रहा था, मेरी चेयर काफ़ी ज़्यादा पीछे जा रही थी। इस चीज़ ने मुझे कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम की। टेस्ट में क्वालिफाई तो हुआ था, बट प्रॉब्लम तो मुझे आई। अगर मेरी चेयर ऐसी होती कि जिसके नीचे टायर ना होते, चेयर कंफर्टेबल होती, तो मेरी नेट स्पीड और अच्छी आनी थी। ठीक है, तो 1-2 मार्क्स का भी फर्क पड़ जाता, ऑब्वियसली पड़ता। क्लियर गाइस? इसलिए आपको अगर लगेगा कि आपकी चेयर में प्रॉब्लम है, तो आप उनको बोलेंगे, वो आपको चेंज करके देंगे। ठीक है, उसके बाद गाइज नेक्स्ट आपको जब आप चेयर को भी देख लोगे, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपने कीबोर्ड को चेक करना है। ओके, आपको वो 5 मिनट देंगे, ठीक है, कि आप अपने कीबोर्ड को चेक कर सकते हैं। कीबोर्ड को आपने कैसे चेक करना है, सबसे पहले आपने दोनों साइड का शिफ्ट चेक कर लेना है। ठीक है, लेफ्ट वाला भी और राइट वाला भी आप शिफ्ट चेक कर लेंगे कि वो हार्ड की तो नहीं है, सॉफ्ट होनी चाहिए। ठीक है, जो नॉर्मल होती है वैसी की होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि काफ़ी ज़्यादा हार्ड की हो या प्रेस हो या ख़राब ही हो वो की। ठीक है, तो बाद में आपको फिर आप कह नहीं पाओगे टेस्ट में। तो इसलिए आपको ये चीज़ पहले ही चेक कर लेनी है कि आपकी कोई की ख़राब नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले आप अपनी शिफ्ट दोनों साइड का चेक कर लोगे। ठीक है, शिफ्ट चेक करने के बाद आपने क्या करना है, सारे अल्फ़ाबेट्स को कैसे चेक करना है, जो अल्फ़ाबेट हमारी कीज़ होती हैं वहाँ पे उनको सबको चेक करने के लिए मैं आपको एक सेंटेंस बताता हूँ, आपने उसको एज इट इज़ वहाँ पे टाइप कर लेना है। ठीक है, उसमें क्या होगा, उस सेंटेंस में सारे 26 अल्फ़ाबेट्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, अकेले से आपको QWER ऐसे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आपने वो सेंटेंस टाइप करना है। अगर कहीं पे आपको कोई लेटर स्किप मिला, इसका मतलब वहाँ पे वो की ख़राब हो सकती है, या कहीं पे आपको किसी की को प्रेस करने में प्रॉब्लम आई, तो इसका मतलब वहाँ पे वो की हार्ड होगी। ठीक है, तो आप उनको बोलेंगे, वो आपको कीबोर्ड चेंज करके देंगे, ये भी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसीलिए वो आपको टाइम देते हैं कि आप अपने कीबोर्ड को अच्छे से चेक कर लें। ठीक है, अब सेंटेंस क्या है जिसको टाइप करके आप वहाँ पे चेक करोगे, मैं आपको यहाँ पे सेंटेंस बता देता हूँ। आप वहाँ पे टाइप करोगे, आप भी इसको नोट डाउन कर लें, द क्विक ब्राउन, ठीक है, BROWN, ओके, फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग। ओके, आप इसको एनालिसिस करें, इसमें पूरे 26 अल्फ़ाबेट हैं। ठीक है, जब आपको लगेगा कि कहीं पे कोई लेटर स्किप है, इसका मतलब वहाँ पे उस की के साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम है, आप उनको बोलेंगे। ठीक है, वो आपको कीबोर्ड चेंज करके देंगे। ओके, इस तरह से गाइज आप अपने कीबोर्ड की 26 अल्फ़ाबेट्स को चेक कर लोगे। ओके, अब जो मैं आपको कीज़ बताऊंगा कि आप इन कीज़ को चेक कर लोगे, उनके लिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये कीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। ठीक है, अभी भी आपको इन कीज़ पे बहुत ज़्यादा अच्छी कमांड रखनी है, वहाँ पे तो चेक करना ही करना है। एग्ज़ाम से पहले आपको इन कीज़ पे अच्छी कमांड बना लेनी है। ठीक है, क्योंकि पैराग्राफ सेटर जो होता है वो अक्सर ये कीज़ पूछता रहता है, ताकि वो पूरे कीबोर्ड पे आपकी फिंगर की मूवमेंट को चेक कर सके। ठीक है, और वो कौन कौन सी की हैं, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन मार्क हो गया जैसे, ठीक है, साइन ऑफ इंटेरोगेशन मार्क, फॉरवर्ड स्लैश, डबल कोटेशन मार्क, इसको तो आप स्टार मार्क कर लो। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट की है, ये आपको एक इंडिविजुअल पैराग्राफ में 5 से 10 बार भी पूछी जा सकती है। ठीक है, ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट की है। पोस्ट्रॉफी हो गया आपका। ओके, उसके बाद हैश इतना इंपॉर्टेंट है नहीं है, बट कमांड आपको रखनी है इस पर। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें तो आपका जो एंगल ब्रैकेट होता है, ठीक है, ओपन एंगल ब्रैकेट, क्लोज एंगल ब्रैकेट, ये आपको पूछे जा सकते हैं और ये मैंने देखे भी हैं एग्जाम में। ठीक है, तो ये कुछ कीज़ हैं जिन पे आपको अभी भी बहुत ज़्यादा अच्छी कमांड रखनी है, ताकि आपको वहाँ पे अगर टेस्ट में आ जाती हैं तो आपके हाथ की पोजीशन डिस्टर्ब ना हो, आप आराम से टाइप कर पाओ। ओके, उसके बाद गाइज आप अपने कीबोर्ड को भी चेक कर लोगे इस तरह से। ठीक है, अब आपको कहा जाएगा कि आप अपने टाइपिंग को स्टार्ट करें, अपने टेस्ट को। ठीक है, अब मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपने टाइपिंग टेस्ट को किस तरह से स्टार्ट करना है। अक्सर आपने देखा होगा कि क्वेश्चन रहते हैं कैंडिडेट्स को कि जो हमारा स्टार्ट है वो स्लो करें या फास्ट करें। ठीक है, तो सब यही बोलते हैं कि स्टार्ट स्लो करना चाहिए, ताकि हमारी फिंगर्स ना थके, एंड तक हम अच्छे से टाइप कर सकें। किसी हद तक ये भी सही है। ठीक है,
अब जो सबसे अच्छी अप्रोच रहती है, अगर हम डेप्थ में चीज़ों का एनालिसिस करेंगे तो हमें एक अच्छी अप्रोच मिलेगी, और वो कौन सी है वो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, ठीक है। वो अप्रोच ये है, अक्सर मैं बताता रहता हूँ अपनी वीडियोस में, जो यहाँ पे ट्रिपल एस पे मेरी जो वीडियोस टिल टू एंड देखते होंगे उनको पता होगा, तो जिन्होंने नहीं देखी है उनके लिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ। आपने अपने टाइपिंग टेस्ट को कैसे करना है, आप क्या करेंगे, जिन वर्ड्स के साथ आप फैमिलियर हो उनको आप तेज टाइप करोगे, ठीक है, उनको आपने करना है फास्ट टाइप। और जो वर्ड्स हैं यूनिक वाले, जिनकी स्पेलिंग आपको नहीं आती है, उनको आप ध्यान से थोड़ा सारा कंपैरेटिवली दिस टाइप ऑफ वर्ड्स आप थोड़ा सारा स्लो टाइप करोगे, ठीक है। इस टेक्निक में क्या होता है, इस अप्रोच से क्या होता है, हम बैलेंस वे में चल रहे होते हैं, ठीक है। हम ना ही फास्ट कर रहे हैं ना ही स्लो कर रहे हैं, ठीक है। हमारी फिंगर्स ना ज़्यादा थक रही है ना ज़्यादा आराम से टाइप कर रही हैं, हम बैलेंस लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो हमारी जो लास्ट पे स्पीड हम देखेंगे वो बहुत ज़्यादा अच्छी होगी नेट। क्यों? क्योंकि जो जिन वर्ड्स के साथ हम फैमिलियर होते हैं वो एक पैराग्राफ में बहुत ज़्यादा होते हैं, कंपैरेटिवली यूनिक वर्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि जिनकी स्पेलिंग हमें ऑलरेडी आती है, ठीक है, जो फैमिलियर वर्ड्स हैं उनको हम करेंगे फास्ट टाइप, चाहे वो हमें पैराग्राफ के स्टार्टिंग में ही क्यों ना मिल जाए, ठीक है, हम उनको फास्ट टाइप करेंगे। लेकिन 4 से 5 मिनट जो स्टार्टिंग के होंगे ना, आपको पता है आपका जो पैराग्राफ होगा वो 10 मिनट का होगा, 10 मिनट का आपका टेस्ट होगा, स्टार्टिंग के 4 से 5 मिनट में थोड़ा ध्यान से फास्ट करना, ठीक है। ऐसा ना हो कि फास्ट करने के चक्करों में फैमिलियर वर्ड्स को आप बैक स्पेस की ले रहे हो, ठीक है। मैंने आपको बैक स्पेस की के बारे में बताया है कि आप ज़्यादा बैक स्पेस की नहीं लोगे फैमिलियर वर्ड्स पे। क्यों? क्योंकि उससे आपकी स्पीड कम आ जाएगी, क्योंकि यूनिक वर्ड्स पे तो आपने लेनी ही है, फैमिलियर वर्ड्स पे भी ले रहे हो, तो आपकी बैक स्पेस की स्ट्रोक्स बहुत ज़्यादा होगी, अब आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा कम आएगी, ठीक है। इसलिए आपने बैक स्पेस की को यूनिक वर्ड्स पे ही लेना है जिनकी स्पेलिंग आपको नहीं आती है, ठीक है, और इनको आपने स्लो टाइप करना है। अगर आप यहाँ पे बैक स्पेस की ले भी रहे हो तो कोई बात नहीं, आपकी एक्यूरेसी ही मेंटेन रहेगी इससे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बैक स्पेस की हेल्प कर रही है एक्यूरेसी मेंटेन करने में। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताना था कि फैमिलियर वर्ड्स को आप फास्ट टाइप करोगे, यूनिक वर्ड्स को आप स्लो टाइप करोगे, और स्टार्टिंग के 4 से 5 मिनट में आप ध्यान से फास्ट टाइप करोगे। क्लियर? और बैक स्पेस की के बारे में मैंने आपको डिटेल पे बात की है, वहाँ पे मैंने आपको एक वीडियो दिया था, ठीक है। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप प्रीवियस डाउट सेशन भी देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे आपके लिए, ओके। तो यहाँ पे गाइस हमने क्या देखा कि ड्यूरिंग टेस्ट आपने अपने टेस्ट को कैसे देना है, ठीक है, फास्ट करना है कि स्लो करना है वो मैंने आपको बता दिया फैमिलियर और यूनिक वर्ड्स के कंसेप्ट के साथ। क्लियर? आपको यहाँ पे ये चीज़ भी क्लियर होगी। आपने ये नहीं सोचना है कि स्टार्टिंग में हम स्लो करेंगे, अगर आपको दाव मिल रहा है कर लें फास्ट टाइप, ठीक है, ये आपको हेल्प करेगा आपकी स्पीड में। ये ना हो कि आपको स्टार्टिंग में दा आ रहा है तो आप ये सोचेंगे स्टार्टिंग में हमने स्लो टाइप करना है, तो आप स्टार्टिंग में भी दा को स्लो टाइप करें। आपके पास मौका है कि आप वहाँ पे स्टार्टिंग में दा को फास्ट टाइप करके अपनी स्पीड अच्छी ला सकते हो। इसलिए जहाँ पे आपको फैमिलियर वर्ड्स मिल रहे हैं, चाहे वो आपको पैराग्राफ के स्टार्टिंग में ही क्यों ना मिल रहे हो, आपको वहाँ पे भी फास्ट टाइप करना है, ठीक है। और थोड़ा सा ध्यान से फास्ट टाइप करना स्टार्टिंग के 4 से 5 मिनट में, ये ना हो कि बैक स्पेस की ले रहे हो आप, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम हुई आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूँगा, ओके। तो आप वीडियो रिवाइंड कर लें, आपको उससे भी क्लियर हो जाएगा। तो गाइज़ आपको वीडियो कैसी लग रही है प्लीज़ लाइक कर दें, ओके। तो अगर आपने अभी तक नहीं किया है, अब मैंने आपको ये बता दिया, इससे आपको ये क्वेरी दूर होगी कि फास्ट करें स्लो करें, ओके। अब ड्यूरिंग टेस्ट जब आपका जैसे आपका 10 मिनट का टेस्ट है, ठीक है, इस पूरे 10 मिनट के टेस्ट के लिए मैं आपको एक कंसेप्ट और देता जाऊँ, ठीक है, इसको आपने याद रखना है अच्छे से, कि आपको पूरे 10 मिनट के टेस्ट में कंसंट्रेशन लेवल बहुत ज़्यादा हाई रखना है। ऐसा ना हो कि आप कहीं पे कुछ सोच रहे हो, ठीक है। अगर आप सोचोगे तो कीबोर्ड की इमेज बनानी थी आपको अपने माइंड में, ना कि आपको घर की कोई बात सोचनी थी। तो इसलिए कंसंट्रेशन ज़्यादा रखने से मतलब क्या है कि आपका कीबोर्ड आपके माइंड में होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप कोई और बातें याद कर रहे हो। तो गाइस सोचने से क्या होता है कि सोचने से कीबोर्ड की इमेज हमारे माइंड में नहीं बनती है, जो कि बननी चाहिए। क्यों बननी चाहिए, मैं उसके उसके लिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं। अगर हमें कोई वर्ड लिखना पड़ जाए, जैसे हमें वर्ड लिखना है सेशन, ठीक है, अगर इमेज हमारे माइंड में है कीबोर्ड की, तो सेशन का एस लिखने के बाद नेक्स्ट लेटर जो हमें लिखना है दैट इज़ ई।
ई कीबोर्ड पे कहाँ पे उसकी लोकेशन है, ये हमें हमारा माइंड एडवांस में बता देगा कि कौन सी फिंगर से जाके आपने ई को स्ट्राइक करना है, ठीक है। और ये चीज़ें कब पॉसिबल होंगी, जब इमेज कीबोर्ड की हमारे माइंड में होगी, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे हमारी एक्यूरेसी भी अच्छी रहेगी और इससे हमारी स्पीड भी अच्छी अच्छी रहेगी और इवन इंक्रीज होती रहेगी, ठीक है। तो कुछ क्वेरीज मुझे ये भी आती रहती हैं कि हमारी एक्यूरेसी कम हो रही है, ठीक है। मैं आपको बता दूं, ये भी एक रीज़न है, कंसंट्रेशन भी एक रीज़न है एक्यूरेसी कम आने का, ठीक है। अगर हमारा कंसंट्रेशन लेवल बहुत ज़्यादा हाई है तो एक्यूरेसी भी बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी, अगर कंसंट्रेशन कम है तो एक्यूरेसी भी कम आएगी, ठीक है। कंसंट्रेशन का मतलब यही होता है कीबोर्ड की इमेज आपके माइंड में होनी चाहिए। आपको पता है हमें कीबोर्ड पे तो देख के टाइप करना होता नहीं है, ठीक है। अगर कीबोर्ड पे देखना होता तो हमें वहाँ पे क्या होता, देख के पता चल जाता कौन सी की को किस फिंगर के साथ स्ट्राइक करना है। क्योंकि हमें यहाँ पे बिना देखे टाइप करना है, तो कौन सी चीज़ है जो हमें बताएगी अब हमें फिंगर को किस तरफ लेके जाना है, वो कौन सी चीज़ है। अगर इमेज हमारे माइंड में होगी तो हमें एडवांस में पता चल जाएगा अब हमें किस फिंगर से कौन सी की को कहाँ पे जाके स्ट्राइक करना है। क्लियर। इसलिए गाइस आपको टाइपिंग टेस्ट में भी अपने कंसंट्रेशन लेवल पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, आपको अपना कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हाई रखना है ताकि आपको वहाँ पे एक्यूरेसी भी अच्छी मिले और टाइपिंग टेस्ट में भी कोई कहीं पे प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। अगर आप कंसंट्रेशन लेवल बहुत ज़्यादा हाई रखोगे तो पैनिक भी नहीं करोगे, क्योंकि आपका जो ध्यान होगा वो सारा का सारा पैराग्राफ पे होगा, ठीक है। इसलिए सारी गेम कंसंट्रेशन की भी होती है, ओके। और आपको जो फालतू की बातें वो माइंड में नहीं आएंगी, और ये जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ ना, आप ये घर पे प्रैक्टिस में इम्प्लीमेंट करो ताकि आपको इन चीज़ों का पता चले। आपको ये मत लगे कि मैं ऐसी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। आप जब इम्प्लीमेंट करोगे आपको आउटपुट मिलेगा, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, तब जाके आपको पता चलेगा कि ये सारी चीज़ें कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है। मेरे कहने से और आपके सुनने से आपको इन चीज़ों का एडवांटेज नहीं पता चल सकता, ओके। तो कई साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जो लास्ट लाइव सेशन हुआ था जो सुमित सर ने लिया था, जिसमें सर ने आपको इंपॉर्टेंट टिप्स बताई थी आपको टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड, ठीक है। आप वो सेशन देख लें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। जिसमें सर ने आपको ये भी बताया था कि आपको पैनिक नहीं करना है किसी भी केस में, ठीक है, क्योंकि पैनिक करना ही एक रीज़न बन जाता है हमें कि हमारा कि टाइपिंग टेस्ट में हम डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बता दूँ, अगर आपकी स्पीड 50+ है, ठीक है, अगर आप पैनिक कर जाते हो तो आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हो, एक्यूरेसी आपकी कम आ जाएगी, ठीक है। और अगर आपकी स्पीड 35 से लेके 38 वर्ड्स पर मिनट है, ठीक है, और अगर आप पैनिक नहीं करते हो तो आप इस स्पीड के साथ भी क्वालिफाई कर लोगे, ठीक है। इसलिए पैनिक करना या ना करना कितना ज़्यादा इफेक्ट डाल रहा है हमारी टाइपिंग पे, तो ये भी आपको पता चल ही गया, ठीक है। स्पीड और स्पीड कितनी ज़्यादा है कितनी कम है ये मैटर नहीं कर रही है हमारा क्वालिफाई करना या ना करना। पैनिक कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं ये चीज़ मैटर कर रही है, ठीक है। इसलिए आपको पैनिक नहीं करना है। और गाइज आज के सेशन में इतना ही था, ठीक है। आपको आज का सेशन कैसा लगा प्लीज़ लाइक करके बताएं, ठीक है। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई क्वेरी है आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट करें, ठीक है। और एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं कि पैराग्राफ्स में प्रोवाइड कर रहा हूं टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन से, वहां से जाके आप ज्वाइन हो सकते हो, ओके। तो मैं दोनों फॉर्मेट में प्रोवाइड कर रहा हूँ, पीडीएफ फॉर्मेट में भी कर रहा हूँ और साथ ही साथ में टीएक्सटी फॉर्मेट में भी कर रहा हूँ। अगर आप अपनी टाइपिंग मास्टर प्रो में ऐड करना चाहते हो तो आप टीएक्सटी फॉर्मेट में ही ऐड कर सकते हो, ओके। तो आज के सेशन में इतना ही। तो आपको मैं आंसर करने की कोशिश करूँगा जो आप मुझे क्वेरी पूछोगे। थैंक यू गाइस, बाय।